student, we are going to start with a new chapter in SST, lesson number 2, that is environmental pollution. Environmental pollution kaise hua? We will study right the details about the pollutions and get the adverse effect on the world, on the earth, on the climate, atmosphere, to the human being, to the animals, insects, right, and all the on the land, the water, everywhere we get with just adverse effect of pollution. We will study details about it. So before starting the chapter, I will give some what is how it get polluted, right? What is the reason behind it? अपने introductions में ऐसा है कि you know human being has the right of development. Development is the right of human being. Very nice. There are many scientific inventions, discoveries, technological industrializations. There are many things happens in the world for the progress of the different type of countries, different type of big countries in the world, and that means telephones, mobiles, then industrializations, then we can say railways, right? There are many things, big industries have been developed in the field of scientific and technological way. There are many services that have been developed and just grown up in the world with the new inventions that we can say. Telecommunications, there are many things, satellites and all these things. But the human beings have unnecessarily uncertain uses of natural resources, right? Air, water, right? Natural vegetations, and it causes a pollution. जो भी डेवलपमेंट हुआ, जो भी हुआ इसके पीछे अच्छा था, बट उसको कहने से इतना ध्यान नहीं था, बहुत कैजुअल लेवा के कैजुअल अपने को सोचा गया उसके बारे में कि इसके बाद अपने को क्या नुकसान होगा, उसको कैरिंग में इतना ध्यान नहीं दिया गया. सो द मैनी थिंग्स गेट अफेक्ट इन द वर्ल्ड बाय दिस. सो देयर आर मैनी थिंग्स दैट गेट पॉल्यूटेड. वाटर पॉल्यूशन हो गया, दैट वी स्टडी. एयर पॉल्यूशन, लैंड पॉल्यूशन एंड इवन नॉइस पॉल्यूशन आर ऑल्सो अफेक्टेड ऑन द वर्ल्ड. So today we can see there are major changes how it works in the climates, in the different diseases, and the people suffering from many things in the world like asthma, cancer, you know that various type of different diseases that causes due to the one or other reason by the polluted thing that we get on the earth. So the first topic for today is water pollution. Water pollution ka kya reason tha? That we'll see. But starting, you know, industrial requires water, and during the process of manufacturing, water becomes impure polluted. कि जो भी industries में जो भी पानी use करते थे, वो तो impure होता था. जो भी कपड़ में, colorings में, clothes में, वो polluted होता था. और उसको draw कर देते थे, उसको drown करके river और ponds में डाल देते थे. The final is means the sea also. तो ये पानी पूरा क्या होता था? Polluted होता था, impure होता था. Secondly, the water drained on open ground gradually, it percolates down and pollutes the underground water too. इसके ऊपर जमीन के ऊपर पानी के ऊपर डालते थे और नीचे चले जाते था. तो सेकेंड रीजन ये था, the ground waters, underground waters also get polluted one or other thing, directly and indirectly. Right? Then the third reason is growing urbanization. जितना भी urbanization हो रहा है, is another reason behind a widespread pollution. The rain water gets polluted due to the industrialization. Rain water ki kya hota hai? Industrialization se hota hai. Unka jo dhua hota hai, smoke hota hai, right? It's harmful. It gets in the air. Aur jab barish girta hai to wo barish kaisa aata hai? Acid rain, it gets polluted rain and it drops on the water. It fills on the, goes on the bay, in the bay, because rivers, ponds, streams, everything get polluted by this reason, right? Then seawater gets polluted due to the oil draining and oil spill. Sea water में जो oiling होता है, ये तो होगी. क्या होता है कि drill हो जाता है, spills, oil spills होता है, वो क्या होता है, spread होता है वहाँ पे. और sea waters भी उनको leak होने के कारण sea water वहाँ पे जो काम चलता है drilling under the sea is called sea waters also get polluted. There are many fishes, many aquatic animals get that by this reason, right? वाटर पॉल्यूशन कॉजेस वेरियस डिसीजेस. मैंने आपको बताया बहुत सारे डिसीजेस लाइक कॉलेरा, जॉन्डिस, वॉमिटिंग, लूज मोशन एक्सेट्रा. ये सब चीज अपने को इवन स्किन डिसीज आल्सो नहीं करती. द पॉल्यूटेड रिवर वाटर इज यूज फॉर एग्रीकल्चर एंड कंसिक्वेंटली
pollutant enters in food grains, waters and vegetables. सबका पानी ये pollutant कहाँ जाता है, खेती में जाता है, क्रॉप्स में जाता है, और जब जो क्रॉप्स होते हैं उसके अंदर भी पॉल्यूटेंट जाता है, उससे मैनी डिसीजेस होती है, और वेजिटेशन फूड ग्रेन्स में भी अपने को वो पॉल्यूटेंट खाना पड़ता है. एंड वी गेट अ वेरियस डिफरेंट टाइप ऑफ डिसीजेस, डेंजरस डिसीजेस इन आवर बॉडी. तो दिस आर द कॉजेस ऑफ वाटर पॉल्यूशन दैट हैपेंस. नाउ व्हाट आर द थिंग्स दैट वी हैव टू टेक केयर टू जस्ट मेक द प्योर वाटर पॉल्यूटेंट निकाल देना, उसको किस तरह से प्योरिफिकेशन करना है, दैट विल सी इन द नेक्स्ट. द रेमेडीज टू टेक वाटर पॉल्यूशन. Now student, we have done about the water pollution. I have given you what are the reasons behind water pollution. Now, water pollution को रोकने के लिए अपने को क्या करना है? What are the remedies? Right? The first thing is that people of every class of the society, be it a politician हो, farmers हो, industrialist हो, educated individuals हो, artist हो, कोई भी workers हो, have to be very serious to take step on it. So, सब चीज को अपने as a citizen, we should be take care कि ये water में किस तरह से रोक सकते हैं, उसको किस तरह से pollute से अपने को step उठाना, किस तरह से हमको pollute नहीं करना चाहिए. We should have that thing in our mind, right? We should be serious about it. The water for industries should be purified from technical machine. जो भी वाटर अंटकर होता है उसको मशीन यूज करना चाहिए, कुछ ऐसा इंस्ट्रूमेंट यूज करना चाहिए जो प्योरीफाई होकर फिर उसके रिवर में डाल सके और वापस उसको रिसाइकलिंग कर सके. तो दिस शुड बी डन. थर्ड इज गवर्नमेंट शुड इंप्लीमेंट द पॉल्यूशन पॉलिसी प्रॉपरली. गवर्नमेंट को कुछ ऐसा पॉल्यूशन पॉलिसीज रखना है, कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स रखने हैं, कुछ ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है, ऐसे अमेंडमेंट्स बनाना है जिससे ये पॉल्यूशन पे स्ट्रिक्टली एक बैन लग जावे और लोग उस पानी को जो बिगाड़ दे डायरेक्टली कैसे भी यूज के लिए कौन रिटेलर वो स्टॉप होना चाहिए, राइट. पब्लिक अवेयरनेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है. पब्लिक अवेयरनेस प्रोग्राम से भी डन. पब्लिक को ज्यादा जिसका ज्ञान नहीं होगा कुछ मालूम नहीं होगा. व्हाट आर द वाटर यूजफुल फॉर द फ्यूचर जनरेशन, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. वी शुड हैव रैलीज, इसका रिलीज करना है, एनवायरमेंट प्रोग्राम करना है, एंड there should be hoarding boards ki sab pradhan hai jisse logo ko malum pade ki apne liye pani kitna important hai, how important is water is for us. You should not waste water even for unnecessary things, right. You should use water in a judicious way. To bahut soch samajh ke pani use karna hai, extra wastage hona chahiye. This is a step regarding the water pollution, right. Now we'll come to the air pollution. Now student, we come to the next topic, that is air pollution, the major problem we know on the earth. Kaise air pollution hota hai? The reason behind it is industrialization. The first point, the smoke and gases emitted by the industries mixed with air and causes air pollution. Jo bhi smoke hota hai, jo bhi apna air mein jata hai, mix hota hai, right, polluted as the smoke goes, right, is exhaust from the industries or air mein mix hota pura air jo सराउंडिंग एरियाज एयर का जितना होता है मेनी किलोमीटर इज गॉट पॉल्यूटेड, होल एयर इज पॉल्यूटेड. सेकेंड इज द यूज ऑफ मिनरल ऑयल हैज इंक्रीज ट्रेमेंडसली. मिनरल्स ऑयल का इतना यूज हो रहा है तो उसकी वजह से एयर पॉल्यूशन हो रहा है. नाउ यू नो द थर्ड रीजन इज वेरी इंपॉर्टेंट. व्हीकल्स जो भी व्हीकल्स अपने होते हैं रनिंग फॉसिल फ्यूल लाइक पेट्रोल डीजल से जो भी इमिशंस निकलता है, जो डेंजरस गैसेस जो अपने होते हैं कार्बन मोनोक्साइड, राइट, ये सब कार्बन डाइऑक्साइड सब अपने को नुकसान करता है. नाइट्रोजन गैसेस जो होता है, ऐसे जितने सारे गैसेस है अच्छे भी है खराब भी है. ये जो व्हीकल्स है इसमें बहुत सारे ऐसे गैसेस है जो अपने को नुकसान करते हैं और अपने पूरा एयर पॉल्यूशन को क्या करते हैं, खराब करते हैं. CO2 को जो होता है दैट बिकम्स पॉल्यूटेड टू द एयर. द कटिंग ऑफ ट्रीज फ्रॉम ह्यूमन ग्रीड कॉजेस मेजर एयर पॉल्यूशन. जो ट्रीज अपने काट देते हैं, जो एयर को पॉल्यूशन करती है, ठीक है, उसको प्यूरीफाई करती है, ट्रीज अपने निकाल देंगे तो एयर विल नॉट बी प्यूरीफाइड अपने को पॉल्यूटेड. दिस इज आल्सो द मेजर रीजन द कटिंग ऑफ ट्रीज. ह्यूमन अपने ग्रीड के लिए, अपने लालच के लिए अपना ट्रीज कटिंग करते हैं और मेनी थिंग्स दैट इट गेट एयर पॉल्यूशन बढ़ते ही जाता है. डिफॉरेस्टेशन इज अनदर रीजन बिहाइंड इट. डिफॉरेस्टेशन जो हो रहा है, राइट, जो फॉरेस्ट्स कट हो रहे हैं, कितने भी जो ऑर्गेनाइजेशंस की वजह से ऐसे कितनी अपने स्मॉल स्मॉल ग्रीनरीज है, बड़े बड़े ग्रीनरीज फॉरेस्ट है वो भी खत्म हो रहे हैं, राइट. फॉरेस्ट फायर होता है,
ड्यू टू द रीजन ऑफ एयर आग लग जाती है, रीजंस इज दैट, तो डिफॉरेस्टेशन की वजह से भी एयर पोल्यूशन हो रहा है, वी डिड नॉट गेट दैट मच प्यूरिफिकेशन बाय द ट्रीज मेथड दैट देयर, राइट, नेचुरल वो एयर पॉल्यूट होता नहीं है. दिस इज सच एज अस्थमा, ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स, लंग इंफेक्शन, ऐसे काफी डिजीज है जो इससे होती है, राइट, वी गेट कफ, एलर्जीज, राइट, ऐसा काफी चीज है जो अपने को एलर्जी होती है, इसके कारण देयर वी गेट अ मेजर प्रॉब्लम, राइट. एंड पॉइजनस गैसेस मिक्स विद रेन ड्रॉप्स कॉल्ड एसिड रेन, जो भी बारिश गिरता है, जो भी गैसेस है पॉइजनस वो मिक्स हो जाती है, जब रेन का ड्रॉप्स गिरते हैं उसके साथ एसिड रेन बन के इंक्रीज हो जाता है कि उससे जो एयर है, जो हवा पॉल्यूशन, कोल्डनेस नहीं रहती, गर्माहट बढ़ती जा रही है, व्हीकल्स की वजह से और इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से, अर्बनाइजेशन की वजह से, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, कटिंग ऑफ ट्रीज की वजह से, तो ये सब चीज की वजह से अपने ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है और इट गेट्स हीटेड इन द ईयर्स कमिंग, और अभी भी अपने महसूस करते हैं, राइट. दिस आर द रीजन वी आर द एयर पॉल्यूशन, नाउ वी सी अबाउट द रेमेडीज, एयर पॉल्यूशन को अपने किस तरह से बचा सकते हैं. Now student, we'll come to the remedies. इसको air pollution के कैसे रोक सकते हैं? उसके कौन से रास्ते हैं that we can stop it? The first is, it is necessary to make a certain rules. सबसे पहले government को इसके certain rules बनाने पड़ेंगे. इसके जो special department है, environmental department, उनको एक special rules बनाना, strict rules से how to make that every citizens, everyone should follow it. Equipments that can be filter smoke and harmful gases. ऐसे equipments use करने चाहिए जो smoke होते हैं harmful, जो harmful gases होते हैं industries में, उसको purify कर सके, जो air को pollute ना कर सके. Those who do not follow the norms should be punished strictly by a heavy fine. जो भी इसके rules regulations को follow नहीं करते, ऐसे rules बनाने, ऐसे norms बना जो नहीं करते, उनको punish करना चाहिए और उनसे बहुत बड़ा strictly फॉलो करके उनसे फाइन लेना चाहिए. इंडस्ट्रीज शुड बी शट डाउन दोज हु पॉल्यूट है. जो भी इंडस्ट्रीज पॉल्यूट कर रहे हैं, जो नॉर्म्स नहीं पा रहे, जो रूल्स रेगुलेशंस को नहीं मान रहे, उनका इंडस्ट्रीज को पूरा शट डाउन कर देना चाहिए. एनवायरमेंटल अवेयरनेस वेरी इंपॉर्टेंट. एनवायरमेंटल अवेयरनेस कैंपेन शुड बी डन. ये अपने को बताना है सब को कि क्या नुकसान कर रहा है, आने वाले जनरेशन में क्या होगा, व्हाट वी आर फेसिंग एट प्रेजेंट द कमिंग टाइम, व्हाट विल बी ऑन द अर्थ, इस चीजों को आपको फेस करना पड़ेगा. ये सब चीज होना चाहिए. पेट्रोल एंड डीजल शुड बी यूज्ड इन अ जुडिशियस वे. पेट्रोल और डीजल का जितना काम हो सके उतना अपने को उपयोग कम करना. पेट्रोल और डीजल की जगह वी कैन यूज पॉल्यूशन फ्री फ्यूल लाइक सीएनजी एंड पीएनजी. देखो पेट्रोल नेचुरल गैस, कंप्रेस नेचुरल गैस अपना होता है जिससे पॉल्यूशन इतना होता नहीं है, शुड बी यूज इन द व्हीकल, राइट. And there should be strict implementations of PUC in vehicles should be implemented. Pollution under control, PUC जो अपने vehicles के लिए निकालते हर 6 महीने में अपने को एक बार निकालना पड़ता है, वो government को इतना strictly करना चाहिए. जो भी polluted vehicles है उनको stop कर देना चाहिए और एक certificate उनको देना चाहिए, जो very pure है, जो इतना air को वो vehicles नुकसान नहीं कर रहे, ऐसा कुछ implementations government के द्वारा होना चाहिए जो PUC program, right? So these are the basic necessities that we can take care to just stop the air pollution, right? Now we come to the next topic, that is land pollution. Now student, we come to the next topic, that is land pollution, right? Land pollution, kya land pollution is such a thing, apne ko itna jaldi nazar mein nahi aata in this developing world, right? After us we know कि लैंड बैरन हो गया है, कि लैंड अभी कुछ काम का नहीं, इट इज नॉट यूज फॉर द पर्पस, फॉर द एग्रीकल्चर, फॉर द क्रॉप्स, फॉर द इरीगेशन. तो व्हाट आर द रीजंस फॉर द लैंड पॉल्यूशन दैट आर फर्स्ट इज ग्रोइंग इंडस्ट्रीज एंड द पॉल्यूटेड वाटर फ्रॉम द ड्रेन्स फ्लो ऑन द ग्राउंड एंड स्लोली पॉल्यूट द लैंड. धीमे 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 वो जो है उसको डिस्टर्ब कर देता है और अंदर के जो मिनरल्स है, अंदर के जो भी
अंदर जो एलिमेंट्स होते हैं पूरा खत्म हो जाता है, राइट, एंड द लैंड बिकम पॉल्यूटेड. इंडस्ट्रीज एंड फैक्ट्रीज ऑलवेज ट्राई टू एक्वायर मोर लैंड. जो भी इंडस्ट्रीज है, जो भी फैक्ट्रीज है, उनको हमेशा जगह जगह की जरूरत ज्यादा पड़ती है, राइट. एज द पॉपुलेशन ग्रोथ, प्रोडक्शन ग्रोथ, द लैंड ऑल्सो रिक्वायर मोर फॉर दिस ऑल दिस थिंग्स. जमीन की भी जरूरत पड़ती है, राइट. तो धीमे धीमे क्या होता है, लैंड अंदर कंज्यूम होता है और slowly after some time, some years it become polluted due to the industries and factories waste that goes in the land and underground the land, right. Industries occupy the agricultural land ko occupy karte hain, it pollutes it as the industrial dump solid waste on that. Jo industry ka solid waste hai, jo bhi waste aata hai, chemicals jo harmful hota hai, right, uska pani hai, uska jo bhi harmful waste hai, that all everything just drains in the land and it pollutes the land, right. Now, polluted grain, vegetables, etc. You know, पानी में जाएगा, पानी जो वेस्ट है, पानी अंदर जमीन में जाएगा, जमीन के बाद क्या होगा, पूरा जमीन क्या हो जाएगा, पॉल्यूट हो जाएगा. जो अभी ग्रेन्स है, वेजिटेबल्स है, वो पूरा इट विल बिकम पॉल्यूटेड. और वो पॉल्यूट होने के बाद क्या होगा, दैट वी ईट, अपने उसको अपने डेली रूटीन में अपने लिए लेते, जो सब्जी है, जो क्रॉप्स है, जो खाने का अनाज है, वो सब इट रिजल्ट्स इन ट्यूबरक्लोसिस, बीमारी होती है, एंड बोन डिजीजेस एक्सेट्रा. ऐसे काफी बीमारी होती है, बोन डिजीजेस उसको अपने फेस करते हैं, एंड द डे बाय डे इंक्रीजिंग द वर्ल्ड, द नंबर ऑफ पेशेंट्स आर इंक्रीजिंग, दिस डिजीजेस आर इंक्रीजिंग. फार्मर्स यूज केमिकल फर्टिलाइजर्स, यू नो, इन टू इंक्रीज प्रोडक्शन, एंड इट ऑल्सो प्लेज अ मेजर रोल इन पॉल्यूटिंग द लैंड एंड वाटर, राइट. ये मेजर रोल है फार्मर्स का प्ले करते हैं, और उनको ज्यादा प्रोडक्शन चाहिए, ज्यादा इनकम मिले, ज्यादा इकोनॉमी, और उसके लिए क्या करते हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं. उसकी वजह से पूरा लैंड क्या हो जाता है, पूरा डिस्ट्रक्शन हो जाता है और पूरा पॉल्यूट हो जाता है, एंड इट बिकम लाइक अ बैरन, राइट. तो प्लास्टिक इज यूज ऑन ए लार्ज स्केल. तो मालूम है प्लास्टिक कैसी चीज है, पॉलीथीन जो अपने यूज करते हैं, नॉन डिग्रेडेबल है, राइट, इज नॉन डिग्रेडेबल. वो वेस्ट है, वो पूरा जमीन में जाता है, वेस्ट जाता है. अर्बन एरिया से जो लोग वेस्ट डालते हैं, वॉट एवर इट इज, राइट, जो भी उनका डम्स होता है, जो वेस्ट होता है, प्लास्टिक, पॉलीथीन, जो भी वेस्ट होता है, पूरा लैंड में डालते हैं और वो लैंड को पूरा क्या कर देते हैं, पॉल्यूट कर देते हैं. अर्बन एरियाज पॉपुलेशन इज मोर, विलेजेस आल्सो नाउ इट इज इंक्रीजिंग. तो प्लास्टिक एक ऐसी चीज है जो नुकसान करती है और लैंड को पॉल्यूट कर देती है आफ्टर सम टाइम. एंड इवेंचुअली द लैंड बिकम्स बैरन ड्यू टू द डिस्ट्रक्शंस ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म. जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो भी होता है पूरा डिस्ट्रक्ट बन जाते हैं और वो लैंड क्या हो जाता है, पूरा बैर हो जाता है और वो बैरन बन जाता है और पूरा लैंड पॉल्यूशन हो जाता है. तो दिस आर द सर्टन रीजंस दैट मेक्स अ लैंड पॉल्यूशंस, राइट. नाउ दिस इज द रेमेडीज, व्हाट आर द थिंग्स वी हैव टू टेक अ स्टेप टू जस्ट स्टॉप द लैंड पॉल्यूशन. नाउ स्टूडेंट्स, वी कम हाउ टू सेव द लैंड, लैंड पॉल्यूशन को कैसे अपने बचा सकते हैं. What are the thing? What are the step we have to take? The first thing is plastic and necessary chemical can be used judiciously. उसको इतना use नहीं करना चाहिए, जहाँ जरूरत है वहीं इसको use करो, अथवा उसको use मत करो. ठीक है? We get another option. We can take another option in place of this. No industries should be set up on arable land. जहाँ पे अच्छे land है, जहाँ पे अपने crops हो सकते हैं, जहाँ agriculture हो सकता है, जो अपने काम की है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से जो मिनरल्स वाली लैंड है, जो अपने लिए उपयोगी है, जो अपने को क्रॉप्स अच्छा प्रोडक्शन दे सकती है, अच्छा वेजिटेशन दे सकती है, अच्छे ग्रेन्स उगा के दे सकती है, उस लैंड के ऊपर अपने को इंडस्ट्री सेटअप करना चाहिए नहीं. यूज ऑफ ऑर्गेनिक एंड ट्रेडिशनल मैन्योर इंस्टेड ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स. यू नो नाउडेज फार्मर्स आर यूजिंग केमिकल फर्टिलाइजर्स, सो वो अपना प्रोडक्शन उगाने के लिए, अपना प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, इनकम बढ़ाने के लिए, लेकिन डायरेक्टली फर्टिलाइजर इज गेट effect on the adverse effect on human being and on the land also, right. जमीन पे भी और इंसान पे भी इसका ऐसा होता है और ऐसी काफी बीमारियां होती है जो अपने को फेस करनी पड़ती है. तो उसकी जगह अपने को क्या करना चाहिए, ऑर्गेनिक, ऐसा काफी ऐसा गवर्नमेंट ने निकाला हुआ ऑर्गेनिक एंड ट्रेडिशनल मैन्योर है जो अपने को फार्मर्स को यूज करना चाहिए. द प्लास्टिक एंड सॉलिड वेस्ट शुड बी रिसाइकल. ऐसा प्लास्टिक है जो सॉलिड वेस्ट जितने उसको रिसाइकल करना, जिसको फेंकना नहीं चाहिए, जिससे लैंड को फेंक देते तो वो लैंड बैरन हो जाता है, वो लैंड पॉल्यूट हो जाता है. तो उसको रिसाइकल करके आप डेली यूज में उसको यूज कर सकते हैं. नेक्स्ट इज यूज ऑफ नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी एंड ग्रीन टेक्नोलॉजीज वुड बी इंट्रोड्यूस. अब देखो कुछ ऐसा चीज नया करना है, कुछ ऐसा इंट्रोड्यूस करना है कि सोर्सेज ऑफ एनर्जी नॉन कन्वेंशनल जो नुकसान ना करे,
राइट, ग्रीन टेक्नोलॉजी यूज करनी है जो अपने को एग्रीकल्चर को फायदा देवे, अपने को लैंड बचा सके, अपने जमीन बचा सके, दोनों को बेनिफिट हो, ऐसा अपने को कोई सोर्सेस नॉन कन्वेंशनल अपने को इंट्रोड्यूस करना चाहिए। ड्रिप टू यूज दैट सिस्टम, ड्रिप इरिगेशन सेव्स वाटर। ड्रिप इरिगेशन आपको मालूम है अपने को काफी पानी सेव होता है उससे, एंड प्रिवेंट्स लैंड डिग्रेडेशन, इससे लैंड भी बच जाता है डिग्रेडेशन से, राइट, खराब होते हुए बच जाते हैं। प्लास्टिक शुड बी यूज इन मिनिमम, प्लास्टिक का जितना हो सके उतना कम यूज करना चाहिए, सबसे ज्यादा प्लास्टिक भी बहुत ही नुकसान कारक है पॉल्यूशन से, राइट। वी शुड कंजर्व एनवायरमेंट, वी शुड कंजर्व एनवायरमेंट, अपने को एनवायरमेंट को बचाना है, अपने को उसके बारे में थोड़ा सोचना है, वी थिंक पॉजिटिव टुवर्ड आवर एनवायरमेंट फॉर प्रेजेंट एंड फॉर फ्यूचर जनरेशन। सो दिस आर द स्टेप वी कैन टेक फॉर द लैंड पॉल्यूशन। नाउ वी कम टू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज नॉइस पॉल्यूशन। Now student, we came to the last topic, that is noise pollution of this chapter. Noise pollution is kaise hota hai? So the first is the noise created by the machine in industries. Badi badi industries mein uske noise, uske jo awaaz aate hai bahut zyada aati hai, noise paida karte hai kafi distance tak. Dusra reason is during the festival, you know, and celebrations, loudspeakers, DJ bands are used. DJ bands hota hai, loudspeaker bajte hai, bade bade speaker bajate hai, right, during the celebrations, during the birthday, during the parties and during the festivals and even in the marriage, these all are the noise pollution created by playing musical instruments loudly. Musical instruments jo apne bajate hai kafi apne flats mein, societies mein, bahar jo zyada voice se zyada uska volume rakhte to disturb karta hai dusre ko, and bursting noisy firecrackers, jo firecrackers hota usse bhi apne ko noise pollution hota hai. People become more irritable, ye jo cheez aise mental effect karta hai aur people irritated ho jata hai, right, तो इसमें ये प्रॉब्लम होता है, आइरेट हो जाता है और इससे क्या होता है, मेंटली इफेक्ट होता है। विक्ट्री इन एनी गेम, अपने कभी जीतते हैं मैच, खेलते हैं जीतते हैं, राइट, मैचेस होते हैं फुटबॉल क्रिकेट, उसमें भी अपने को बड़े अंपायर चिल्लाते हैं, नॉइज पॉल्यूशन इंस्ट्रूमेंट्स म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं, फायर क्रैकर्स करते हैं, एंड इवन इलेक्शन का विक्ट्री होता है तभी भी अपने को मालूम है क्या होता है, किस तरह से बड़े बड़े ढोल बजते हैं, सेलिब्रेशंस होता है, फायर क्रैकर्स होते हैं, राइट, पीपल आर जस्ट शाउटिंग चीयरिंग, तो ये सब चीज भी वन अदर रीजन इज द नॉइस पॉल्यूशन। नॉइस ऑफ बसेस, अभी मालूम है अपना पॉपुलेशन इंक्रीज हो रहा है, रिक्वायरमेंट इंक्रीज हो रही है, बसेस इंक्रीज हो रही है, ऑटो रिक्शा इंक्रीज हो रही है, टू व्हीलर्स इंक्रीज हो रही है, तो उसके वॉइस, उसके नॉइस जो होते हैं ज्यादा होते हैं, राइट, इट ऑल्सो बिकम्स अ मोर noise pollution in the cities areas, in the villages also now it is increasing. So noise of buses, auto rickshaws and two wheelers, right. Next is horn of heavy vehicles, jo bade bade vehicles hote hain unki awaaz, unka noise zyada hota hai, unke horns hote hain bahut hi heavy, unka voice hota hai, unka jo volume hota hai bahut hi heavy hota hai, noise pollution karte hain. Now iske karan kya hota hai, it leads to the deafness, लोगों को कान की बीमारी हो जाती है सुनने में, एंड अफेक्ट मेंटल एंड इमोशनल हेल्थ आल्सो, मेंटल एंड इमोशनल हेल्थ अपने को ये तकलीफ करता है, लंबे टाइम तक चलता है, राइट, इवन इन द इंसेक्ट्स, बर्ड्स एंड ऑर्गेनिजम्स डाई ड्यू टू द लाउड नॉइस। ऐसे कितने प्राणी है छोटे छोटे जिसका कैपेबिलिटी नहीं होता है नॉइस को सहन कर सके, राइट, उनकी नसें अंदर पड़ जाती है, मेंटली इफेक्ट होता है और दे डाई, और ऐसे एनिमल्स को भी, लिविंग ऑर्गेनिजम्स में इंसेक्ट्स बर्ड्स और ऑर्गेनिजम्स को भी नॉइस पॉल्यूशन इफेक्ट करता है। दिस आर द रीजंस बिहाइंड दिस नॉइस पॉल्यूशन, राइट, सो दिस आर द डिटेल्स। नाउ व्हाट आर द रेमेडीज टू टेक अ स्टेप टू स्टॉप द नॉइस पॉल्यूशन। नाउ स्टूडेंट वी कम टू द नॉइस पॉल्यूशन, को किस तरह से स्टेप लेना, हाउ टू स्टॉप दिस नॉइस पॉल्यूशन, राइट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड बी अवेयर, अपने अंदर अवेयरनेस होना चाहिए एज ए सिटीजन टू स्टॉप इट, टू अंडरस्टैंड व्हाट वी आर डिस्टर्बिंग टू अदर्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंड अदर इज वी शुड नॉट प्ले म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट वेरी लाउडली इन फेस्टिवल्स, इन सेलिब्रेशंस, राइट, इन द पार्टीज, इन द मैरिज, जितना कम वॉल्यूम जितना जरूरत हो उतना ही अपने को रखना चाहिए जिससे दूसरे पर डिस्टर्ब हो रहे, राइट। वी शुड नॉट रश फायर क्रैकर्स पॉल्यूशन लाउड नॉइज, जो कि क्रैकर्स होता है इतना आवाज वाले नहीं पड़े जिससे लोगों को डिस्टर्बेंस हो, तो ओल्ड एज और स्मॉल चिल्ड्रन होते हैं अभी बीमार होते हैं, राइट, एंड द पीपल हु आर सफरिंग, जो सोते होते स्लीपिंग, उनका नाइट ड्यूटी होता है, दे कैन नॉट गेट डिस्टर्ब बाय दिस।
vehicles should be sent for servicing at proper interval. ये बहुत important है. Vehicle अपने काफी time से अपने service नहीं करते, उसमें pollution हो जाता है, धुआं आता है, right? Emissions होता है, then उसमें से engine में से आवाज आता है, जो noise pollution बहुत ही करता है. This should be take proper intervals to service our vehicle. Fuses should be made strict. Use pollution under control. जो है उसको गवर्नमेंट को स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट करना है, कुछ नॉर्म्स बनाना है तो लोग अपना व्हीकल चेक कराए, उसमें से स्मोक जो होता है डेंजरस वो स्टॉप हो सकती है, सर्विसिंग टाइम टू टाइम हो रहा है, आवाज का भी बहुत ही अच्छा, उसमें स्लो जो ज़्यादा आवाज होती है सर्विसिंग के बाद आवाज कम हो जाता है पॉल्यूशन में, ड्यू टू द सर्विसिंग इंजिन स्मूथ हो जाता है. पॉपुलेशन इंक्रीज मस्ट बी कंट्रोल. पॉपुलेशन जितना ज़्यादा होगा उतना अपने को व्हीकल्स की जरूरत पड़ेगी, उतना नॉइस पॉल्यूशन ज़्यादा होगा. फर्स्ट थिंग वी हैव टू कंट्रोल द population. Then trees should be planted on the sides of roads, both the side of the road. Trees ऐसी चीज है जो आवाज को consume कर देती है, right? तो अपने जो भी बड़ी बड़ी industries है, GIDC, जहाँ पे बड़े बड़े काम होते हैं मशीनरी से, बहुत ही आवाज आता है सब डिस्टेंस तक, ठीक है? तो ऐसे इंडस्ट्रीज ऐसी जगह पे ऐसी फैक्ट्रीज में साइड में दोनों साइड अपने को कुछ किलोमीटर तक ऐसे ट्रीज अपने को दोनों साइड उगा ले जो आवाज को कंज्यूम कर सके. इवन एयर ऑल्सो गेट फ्रेश बाय देयर बैड इमिशंस बाय द बैड स्मोक. जो हार्मफुल जो हवा होती है वो भी नुकसान नहीं करते, हार्मफुल डिजीजेस नहीं होता है, ये सब अपने को कह लेना है. एयर को कंट्रोल करने के लिए ट्रीज बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करती है, एंड इवन नॉइज ऑल्सो. द रोड शुड बी ब्रॉड इनफ. जो भी रोड जितने भी हो उतने ब्रॉड हो सके, या फिर ट्रैफिक का प्रॉब्लम ना हो, हॉर्न कम बज सके, पब्लिक को इसमें इजीली देखे ग्रो टू दैट रोड. ब्रॉड जितना होगा इतना अपने को रोड बड़ा रखना है, ब्रॉड रखना है. If the traffic congestion is intensive, the road could be declared as one. जहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा होता है, हॉर्न का यूज ज़्यादा होता है, जहाँ डेली कंजेशन होता है ट्रैफिक का, उस ट्रैफिक उस रोड को अगर हॉर्न आपका आवाज़ ज़्यादा होती है तो उस रोड को गवर्नमेंट को डिपार्टमेंट को ट्रैफिक डिपार्टमेंट को उसको बंद पे करना चाहिए. अवेयरनेस एंड अप्रोप्रिएट एक्शन इज नीडेड. पब्लिक के अंदर अपने अंदर एक अवेयरनेस होना चाहिए, एक अप्रोप्रिएट एक्शन लेना चाहिए कि अपने किसी को नुकसान कर रहे हैं, अपने किसी के लिए जो भी डिस्टर्बेंस कर रहे हैं अपने अंदर वो चीज होना चाहिए. वी कैन स्टॉप द अननेसेसरी नॉइज टू डिस्टर्ब द पीपल. जो छोटे बच्चे होते हैं इवन दो ओल्ड एज ऑल्सो. देन नो हॉकिंग एंड साइलेंस प्लीज. साइन बोर्ड शुड बी कैप्ट. ये बोर्ड अपने को लगाना जहाँ पे स्कूल्स है, इंस्टीट्यूशन से, डिस्पेंसरी से, बड़े हॉस्पिटल्स जहाँ पे है छोटे बड़े वहाँ पे, जिससे पेशेंट्स लोग को पढ़ाई में इंस्टीट्यूशन में तकलीफ होवे नहीं, तो ये सब चीज अपने को प्रॉपर ध्यान रखना है. वी शुड हैव दिस स्टेप टू स्टॉप द नॉइज पॉल्यूशन. ये अपने अंदर एज ए सिटीजन एज ए ह्यूमैनिटी वी शुड नो कि अपने अपने किसी को डिस्टर्ब कर रहे हैं, अपने को अननेसेसरी ऐसा कुछ नहीं करना है नॉइज पॉल्यूशन में, तो अपने दूसरे को तकलीफ दे, उसको मेंटली अपने फिजिकली उनको परेशान ना कर सके. राइट, जो भी बड़े लोग हैं जो नाइट ड्यूटी करते हैं, जो ओल्ड एज है, जो बीमार है, इवन द स्मॉल चिल्ड्रन गेट डिस्टर्ब बाय दिस, तो वी शुड टेक अ डिसीजन फॉर दिस थिंग. इवन गांधी जी आल्सो टोल्ड लैंड वाटर एयर आर द पार्ट ऑफ अवर कम्युनिटी. राइट, अपना एक पार्ट इसको सेल नहीं करना चाहिए, इट्स अ सीन. राइट, एक पाप होता है. वी शुड टेक केयर फॉर आवर फ्यूचर एंड फॉर प्रेजेंट जनरेशंस टू ऑनर. तो ये सब चीज अपने को केयर करनी अपने आप. वी शुड बी अवेयर, वी शुड बी एजुकेटेड अबाउट दिस थिंग. कहाँ पे अपने को अपने नुकसान कर रहे हैं, दूसरे को कहाँ पे मेंटली इफेक्ट कर रहे हैं. तो नॉइस पॉल्यूशन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है अपने लिए. वी शुड टेक केयर फॉर मेनी थिंग्स दैट कैन डिस्टर्ब अस. राइट, वी शुड हैव टू केयर फॉर दिस थिंग फॉर आवर फ्यूचर फैमिलीज, फॉर आवर चिल्ड्रन, फॉर प्रेजेंट, फॉर फ्यूचर. वी शुड कीप द सराउंडिंग्स एनवायरमेंट क्लीन एंड हेल्दी. अपने को ध्यान रखना है एनवायरमेंट अपने लिए बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट रोल करता है अपने लाइफ के लिए. वी शुड बी हैव अवेयरनेस अबाउट दिस थिंग टू लिव ऑन द अर्थ, बिकॉज नो एनवायरमेंट नो एयर देयर इज नो लाइफ. तो दिस इज द थिंग दैट वी हैव टू नोटिस बाय डूइंग द थिंग्स विच आर गोइंग टू बी हार्मफुल फॉर द वर्ल्ड. एनवायरमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल करता है अपने लाइफ के लिए. दिस इज द एंड ऑफ द चैप्टर. If you have any difficulties, you can contact me. Your homework or this chapter, you have to write question answer in your notebook. Thank you. Be safe at home.